यूपीएसआई टाइपिंग टेस्ट, जिसका ये एक एनालिसिस वीडियो है कि आप कैसा परफॉर्म कर रहे हैं आरकेसी के साइट पर और आपको क्या और इम्प्रूवमेंट करना चाहिए जिससे कि आपका रिजल्ट यूपीएसआई में हो सके। तो इसी पे आज के टेस्ट के परफॉर्मेंस के आधार पर मैं ये टेस्ट बना रहा हूँ। ऐसे तो आप लोगों ने बहुत सारे टेस्ट वीडियो में मारा है, पर मैं जो बोलता हूँ कि लाइव टेस्ट का ही आप पहले ट्राई करें, उसके बाद ही कोई अन्य टेस्ट का ट्राई करें, ठीक है। तो मैं जो आज के जो लाइव टेस्ट हुआ है उसके आधार पर ये वीडियो बना रहा हूँ और ये जो वीडियो का नेम इंडेक्सिंग जो है ये A to Z के रूप में है। तो आप अगर चाहते हैं कि हाँ अपने नाम तक जाएं तो आपका जो नाम का कैरेक्टर है वो स्टूडेंट नेम में आप स्क्रॉल करें और उस वीडियो तक जाकर अपना आप सुन सकते हैं कि क्या मैं आपके लिए बोल रहा हूँ। ये मैं एक एक स्टूडेंट पर डिस्कस करूँगा कि आपका कैसा परफॉर्म है और कैसा कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्टूडेंट हैं वो अभय कुमार हैं, जो कि इंग्लिश भी मार रहे हैं और हिंदी भी मार रहे हैं। तो 500 वर्ड में उन्होंने 502 वर्ड टाइप किया, यानी कि 2 वर्ड आपने एक्स्ट्रा घुसाया है, और जिसमें कि आपका 470 वर्ड सही है और आपकी एक्यूरेसी जो है 94 की बन रही है। और यूपी पुलिस को जो है एक्यूरेसी 85% एंड एबव चाहिए। तो आपका जो एक्यूरेसी है वो 9% एबव चल रहा है, ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है। और ये जो आपने करेक्ट वर्ड 470 किया है, प्रयास कीजिए कि ये जो एक्यूरेसी है और बढ़ाइए, क्योंकि आपका परफॉर्मेंस अच्छा है और आप अगर चाहेंगे तो इसे 100 भी कर सकते हैं। तो प्रयास कीजिए गलती को और कम करने का। 30 वर्ड अप्रॉक्स आपका एरर में जा रहा है, ये बहुत बड़ा बात है, ठीक है। तो ध्यान देना है और टाइम को फुल कंज्यूम कीजिए कि आपका एक्यूरेसी अच्छा जा सके, ठीक है। भाई हिंदी में भी आपने 400 में 359 वर्ड सही किया है और 90 की एक्यूरेसी है आपका, और वहाँ पे भी आपने 5 पॉजिटिव में लेके चल रहा है, ये बहुत अच्छा है। और थोड़ा सा और मेहनत कीजिए और प्रयास अच्छा कीजिए कि और अच्छा रिजल्ट आपका हो सके। ये दूसरा है अभिमन्यु कुमार यूपी, इन्होंने इंग्लिश का रिसीव टेस्ट दिया है जिसमें 500 में 498 वर्ड इन्होंने टाइप किया, जिसमें कि 467 वर्ड इनका सही है, एक्यूरेसी 93 है आपका। तो आप 8% एक्यूरेसी एबव चल रहे हैं, ये आपके लिए बहुत पॉजिटिव है कि आप एबव में हैं। और जो भी लोग टेस्ट दे रहे हैं वो प्रयास कीजिए कि टोटल टाइप वर्ड जो है वो जो आपको प्रोवाइड किया गया है वो ज़रूर आपका कंप्लीट हो, ठीक है। उसके बाद आइए आदित्य कुमार फ्रॉम विलेज पुरकाजी, इन्होंने भी अपना टाइपिंग टेस्ट दिया है आज की डेट में और 500 में 98 का एक्यूरेसी है, फिर दूसरे टेस्ट में भी 98 है, तीसरे में भी 98 है, बहुत अच्छा है। 97 का एक्यूरेसी है और फिर 97, 97, 95, यानी कि आदित्य आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा जा रहा है और बहुत ही वेल मेंटेन तरीके से आप अपने एक्यूरेसी को मेंटेन कर रहे हैं। और अप्रॉक्स हर टेस्ट में जो आपका एक्यूरेसी है वो 10 एबव पॉजिटिव है, ये बहुत बड़ी बात है। आदित्य इसी प्रकार से अपना प्रैक्टिस करते रहें और उम्मीद है कि आपका टाइपिंग बहुत अच्छा जाएगा। अब आइए ये है आकाश कुमार, ये विलेज फ्रॉम राजोपुर है और इन्होंने 500 में 481 वर्ड मारा है और आपका एक्यूरेसी जो है 85% इक्विवेलेंट 2 है, मतलब कि आप जस्ट बराबर में हैं। तो आप थोड़ा सा सेफ्टी के हिसाब से थोड़ा सा और ध्यान दीजिए और एक्यूरेसी अपनी बढ़ाइए, ठीक है। एक्यूरेसी बढ़ाएंगे तभी आपका काम बनेगा, क्योंकि आप बॉर्डर लाइन पे हैं, आप किसी भी समय फेल भी हो सकते हैं, पास भी हो सकते हैं। तो प्रयास करना है और अच्छा करने का आकाश। और एक टेस्ट से काम नहीं चलेगा, आप प्रयास कीजिए कि 5-6 टेस्ट मारें, क्योंकि जो लोग बॉर्डर लाइन पे बैठे हुए हैं वो लोग प्रैक्टिस करने में कमी नहीं करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो कि आपको स्किप करके आगे बढ़ जाएंगे। तो आपको ध्यान देना आकाश, ठीक है। उसका ये है आकाश चौधरी, ये फ्रॉम अमरोहा यूपी। आकाश चौधरी आपका परफॉर्मेंस 500 में 500 वर्ड है और ये बहुत अच्छा है और आपका एक्यूरेसी 96, 95 है और फिर 95 हिंदी में भी है। तो ओवरऑल आपका जो परफॉर्मेंस जा रहा है वो बहुत अच्छा है और आपका जो टारगेट है 85% के एबव में वो मोर देन 10, 11, 10 है, बहुत अच्छा है। और अभी आपने और भी टेस्ट दिया है हिंदी में 94% एक्यूरेसी, 93% एक्यूरेसी, बहुत आकाश चौधरी आपका बहुत अच्छा चल रहा है। और थोड़ा सा प्रयास कीजिए और एक्यूरेसी बढ़ाने का, अभी समय है और आप में वो एबिलिटी है कि आप इसे 100 में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है आकाश, बहुत बढ़िया। उसके बाद ये है आलोक कुमार फ्रॉम गोरखपुर, 500 में इन्होंने 500 वर्ड टाइप किया और 88% का एक्यूरेसी है, 87% का एक्यूरेसी है। तो आलोक थोड़ा सा और ध्यान दीजिए और प्रयास कीजिए और अच्छा करने का। 88% और 87% ये जो है बॉर्डर लाइन का सिम्टम है, तो बॉर्डर लाइन पे बैठ के टाइपिंग नहीं निकाला जा सकता है, आपको इसे 90 एंड 95 एबव लेके जाना होगा, तभी आपका और बढ़िया जाएगा। क्योंकि एग्जामिनेशन प्रेशर में आप लोग वहाँ पे और गड़बड़ हो सकता है, तो उस प्रेशर को
अगर किल करना है उसको, आप अगर चाहते हैं कि क्रैक करके अपना टाइपिंग निकालें, तो आपको जो एक्यूरेसी है 90 एंड 90 एबव लेके जाना होगा, तभी आपका काम बनेगा। ठीक है लोग। अब आइए अमित कुमार फ्रॉम मधुबन मऊ। अपने हिंदी में 400 में 91 का एक्यूरेसी है। फिर इंग्लिश में अमित 85 का है। तो आप देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ कि आप बॉर्डर लाइन पर बैठे हुए हैं, इसके चलते हमारे टेस्ट में ईवी पुलिस मोड ट्राई टू पास, मतलब कि आप पास हो रहे हैं पर कुछ बहुत नॉमिनल, तो ये अच्छा नहीं है। आपको क्या है कि अंग्रेजी में मेहनत करना होगा, हिंदी में आपका अच्छा है और इंग्लिश आपका थोड़ा सा डल है, तो आप प्रयास कीजिए। देखिए जैसे कि मैंने कैसे बताया कि ये आपका बॉर्डर लाइन था, यहाँ देखिए 82% ही एक्यूरेसी हुआ, तो आपका देखिए यहाँ पे -3 का एक्यूरेसी डाउन गया, जो ईवी पुलिस को चाहिए। तो थोड़ा सा और मेहनत कीजिए और अपने एक्यूरेसी को अप कीजिए, तभी आपका काम बनेगा अमित। ठीक है। ये है अमित कुमार फ्रॉम मेरठ। अमित मेरठ, आपका एक्यूरेसी बहुत बढ़िया है, 97 है, 97, 96, 95। तो ओवरऑल आपका अच्छा है और इंग्लिश भी अच्छा है, हिंदी भी अच्छा है, तो मिला जुला के सही है। और रेगुलर प्रैक्टिस और रेगुलर मेंटेन कीजिए इस स्पीड के एक्यूरेसी को, तो उम्मीद है कि आपका और बढ़िया जाएगा अमित। ठीक है। उसके बाद ये है अमित यादव आगरा। 400 में 400, 389 बर्ड आपने सही मारा है, 97% की एक्यूरेसी के साथ आप हैं, बहुत अच्छा है आपका हिंदी अमित यादव। और दूसरा फिर 500 में आपने 96% का एक्यूरेसी लाया है, ये भी बहुत बढ़िया है। उसके बाद फिर आपने एक टेस्ट और दिया, उसमें भी 95% का एक्यूरेसी है। तो ओवरऑल अमित यादव आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा जा रहा है, और आप इंग्लिश में भी सही है, हिंदी में भी सही है। ठीक है, तो बढ़िया है। इसी प्रकार से रेगुलर प्रैक्टिस कीजिए कि एग्जामिनेशन प्रेशर का जो प्रेशर होता है उसको आप किल कर सकें। ठीक है अमित, बहुत बढ़िया है। उसके बाद ये है अनिल कुमार गाजियाबाद। एक टेस्ट आपने मारा है 500 में 500, 474 वर्ड आपका सही है, 95% की एक्यूरेसी है। आपकी हिंदी नहीं है, हिंदी आपने नहीं ट्राई किया है, तो प्रयास कीजिए कि हिंदी भी ट्राई करें और ये एक्यूरेसी को मेंटेन कीजिए। बहुत अच्छा है एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया। ये है अंजू फ्रॉम दादरी। आपने हिंदी में टेस्ट दिया है और 397 वर्ड है, तो 1438। ठीक है, तो ओवरऑल आपका 89% का एक्यूरेसी है, तो जो डिपार्टमेंट को चाहिए उसके हिसाब से आपका सही है, पर थोड़ा सा ट्राई करना है और इसको आगे बढ़ाइए। ठीक है अंजू। और इंग्लिश में जो मैं देख रहा हूँ कि इंग्लिश का आपका परफॉर्मेंस डल है और इंग्लिश में आपकी स्पीड भी कम है, कि आप थोड़ा एक्यूरेसी देख रहे हैं 75% है, -10% का एक्यूरेसी रेट आपका डाउन जा रहा है। तो आपको क्या कि अंग्रेजी में मेहनत करना होगा। अंग्रेजी में जो सेंटेंस है ना, द क्विक ब्राउन फॉक्स लेजी डॉग वाला, उस पर कम से कम 1 आवर डेली अलग से मेहनत कीजिए, तभी जाके आपका काम बनेगा। ठीक है। अब आइए अंकित कुमार, ये हैं बरेली से अंकित। इन्होंने हिंदी का टेस्ट दिया, 92% की एक्यूरेसी। फिर उन्होंने हिंदी का इंग्लिश का दिया है, उसमें 89% का है। तो ओवरऑल आपका एक्यूरेसी और स्पीड अच्छी है, पर प्रयास कीजिए और बढ़िया करने का। 95% एंड एबव यहाँ पे टारगेट सबको भी बनाइए कि उतना ज़्यादा आ सके, तब क्या है कि एग्जामिनेशन प्रेशर में थोड़ा बहुत कम भी रहेगा तो कवर कर जाएगा, क्योंकि वहाँ पे उनको 85% की एक्यूरेसी चाहिए, जो कि आप उस लेवल से ऊपर चल रहे हैं। तो बहुत अच्छा है अंकित। अब ये आइए, फिर एक अंकित हैं फ्रॉम लखाना। इन्होंने 95% की एक्यूरेसी से आज एक टेस्ट दिया है और एवरेज इनका 10% एंड एबव है, तो बहुत बढ़िया है। अब आइए अंकु चौधरी फ्रॉम गाजियाबाद। इन्होंने भी हिंदी का टेस्ट दिया 397 में 97% की एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया है। फिर उन्होंने एक टेस्ट दिया है 1437 नंबर, 400 में 95% की एक्यूरेसी। फिर आपने एक टेस्ट और दिया है इंग्लिश वाला, जिसमें 94% है। फिर आपने एक इंग्लिश में दिया है, उसमें भी 89% है। तो ओवरऑल आपका स्पीड अच्छा है और इसको मेंटेन कीजिए कि इसी प्रकार से एग्जामिनेशन हॉल में जाए, और प्रयास कीजिए यहाँ पर 95 अगर है तो 98 जाइए, 99 जाइए, 100 जाइए, मतलब ओवरऑल आप में परफॉर्मेंस दिखना चाहिए। ठीक है अंकुर, बहुत बढ़िया। अब आइए अनुज प्रधान फ्रॉम गाजियाबाद। इनका हिंदी में 97% की एक्यूरेसी है। फिर आपने इंग्लिश में टेस्ट दिया, 94% की एक्यूरेसी है। तो अनुज प्रधान अच्छा है, और थोड़ा सा मतलब कि टेस्ट जो देते हैं, एक ही टेस्ट देने से काम नहीं चलेगा। अगर समय आपके पास है तो टेस्ट की संख्या और बढ़ाइए और रेगुलर प्रैक्टिस में लाइए, और जो 97 आ रहा है इसको और प्रैक्टिस कीजिए और बढ़िया कीजिए, 99 100 तक ले जाइए तो और अच्छा जाएगा। ये हैं अनूप कुमार मिश्रा फ्रॉम महुआ उसका बाज़ार।
आपका भी जो परसेंटेज है 89%, 87%, फिर 87, 83, 83, 80। तो देखिए जैसे ही आपका एक्यूरेसी डाउन होगा, देख रहे हैं, जैसे कि मान लें आपका 83 का देखा, तो देखिए आप यहाँ पे भी मोड ट्राई में चले गए, फिर एक में 83 है, फिर मोड ट्राई में चले गए, फिर एक में 80 है। तो ये जो चीज़ है थोड़ा सा क्या है कि टेस्ट देने के बीच में गैपिंग लाइए और ये जो परफॉर्मेंस है इसको मेंटेन कीजिए, क्योंकि 83% होगा तो आप फेल कर जाएंगे। तो इसको आपको मेंटेन करना है और प्रयास कीजिए कि 85% एंड एबव जाए। ठीक है। अनुपमा मिश्रा, ओके। ये हैं अर्पित कुमार फ्रॉम लखनऊ। आपका एक्यूरेसी 93% है, 90% है। एक एक टेस्ट आपने दिया है, एक इंग्लिश में और एक हिंदी में। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस आपका अच्छा है और बढ़िया भी है, पर प्रैक्टिस और कीजिए, एक एक टेस्ट नहीं, क्योंकि एग्जामिनेशन के टाइम में जो प्रेशर होगा उसमें क्या कि जब आप ज़्यादा प्रैक्टिस किए हुए रहेंगे तो आपका ज़्यादा अच्छा परफॉर्म जाएगा। ठीक है अर्पित, तो कोशिश कीजिए और टेस्ट लगाने की। ठीक है। अब आइए आशीष कुमार फ्रॉम प्रयागराज। 500 में इन्होंने 96% का एक्यूरेसी लगाया है और हिंदी में 400 में 92% का। तो बढ़िया है और अच्छा भी है। और प्रयास कीजिए कि जो आप लाइव टेस्ट जो अपलोड होता है डेली का, उसको ज़रूर कवर कीजिए, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल के जो प्रेशर में जब आप वहाँ पे एग्ज़ाम देंगे तो थोड़ा सा उसको आपको मेंटेन करना पड़ेगा, क्योंकि एक्यूरेसी, स्पीड, सारे चीज़ में मेंटेन कर रहा है आपको। ये सारी चीज़ ज़रूरी हैं, तभी आपका काम बनेगा। ठीक है। उसके बाद आइए, ये आशीष हैं फ्रॉम फिरोजाबाद। इन्होंने 400 में 91% की एक्यूरेसी है, फिर 83 का है। तो देखिए हिंदी में आपका एक्यूरेसी अच्छा है, इंग्लिश में आपकी कमज़ोर है, तो इंग्लिश पे आपको ध्यान देना होगा और इसे भी 85% एंड एबव ले जाइए, तभी जाके आपका काम बनेगा। विदाउट 85% एंड एबव यू आर फेल। ठीक है आशीष, तो ध्यान दीजिए और अपनी स्पीड को और थोड़ी सी बढ़ाइए कि ये भी 85% एंड एबव में चला जाए। ये हैं अवधेश कुमार फ्रॉम वाराणसी। इन्होंने भी 500 वर्ड में 500 टाइप किया है और 94% की एक्यूरेसी है, बहुत अच्छा है। और देखिए ये जो है कि 2 टेस्ट में आपका जो है कि एक टेस्ट आपने 94 पे दिया, दूसरा 74 दिया, तो एक में आप पास कर रहे हैं, दूसरे में आप नहीं पास कर रहे हैं। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि आपका स्पीड और एक्यूरेसी मेंटेन हो और थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि आपका 85 एंड एबव जाए। ठीक है। अब आइए अविनाश उपाध्याय फ्रॉम गोरखपुर। इनका एक्यूरेसी आज के टेस्ट में सबसे बेस्ट है और बहुत अच्छा परफॉर्म ये करते भी है और इनका परफॉर्मेंस किसी किसी दिन 100% एंड एबव में भी जाता है। तो ये बहुत अच्छी बात है अविनाश, और बहुत बढ़िया है। आप बस इसी प्रकार से प्रैक्टिस करते रहें, उम्मीद है कि आपका रिजल्ट अच्छा होगा और अच्छा जाएगा भी। ठीक है अविनाश, बहुत बढ़िया, आपका परफॉर्मेंस मैं रेगुलर देख रहा हूँ, आपका बहुत अच्छा इम्प्रूवमेंट है। अब आइए भरत राजपूत फ्रॉम हमीरपुर। इन्होंने हिंदी का टेस्ट दिया है, 93% की एक्यूरेसी है, फिर आपका 90 की एक्यूरेसी है। तो भरत राजपूत आपका भी बहुत अच्छा है, इंग्लिश में भी सही है, हिंदी में भी सही है, तो मिला जुला के बढ़िया है। प्रैक्टिस और कीजिए और टेस्ट की संख्या को बढ़ाइए, क्योंकि मैं जब लगभग 10 टेस्ट दे रहा हूँ तो आप कम से कम 5 to 6 टेस्ट तो ज़रूर कवर कीजिए। ठीक है। उसके बाद ये भारती कुमारी, अभी आपने आज एक टेस्ट लगाया है, ये आप झांसी से हैं। 400 में उन्होंने 89% की एक्यूरेसी लगाई है। इंग्लिश का कोई भी टेस्ट आपका नहीं है तो प्रयास कीजिए इंग्लिश के लिए भी। चंद्रिका सिंह, ये देखिए आप बॉर्डर लाइन पर बैठे हुए हैं, 81, 79, 73, 63। तो मेहनत कीजिए और स्पीड बढ़ाइए, क्योंकि स्पीड आपका कम होने के चलते ये एक्यूरेसी भाग रहा है। तो एक्यूरेसी अगर 85 एंड एबव नहीं होगा तो फिर दिक्कत है। तो प्रयास कीजिए और अच्छा करने का और थोड़ा सा मेहनत कीजिए। नहीं तो एक सेंटेंस होता था क्विक ब्राउन फागर, उस पर भी मेहनत कीजिए और अच्छा जाएगा। ठीक है। तो बहुत बढ़िया। अब आइए दीपक कुमार रावत, ये हैं गाजीपुर से। आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही बढ़िया है, 97, 97, 95, 89, ओवरऑल बहुत अच्छा है दीपक, बढ़िया है। इसी प्रकार से कंटिन्यूटी कीजिए और एग्ज़ाम भी आपका अच्छा जाएगा। ये हैं दीपाली यादव फ्रॉम कानपुर। देखिए दीपाली यादव, आपका क्या परफॉर्मेंस है कि आप 70% एक्यूरेसी है और 68% एक्यूरेसी है। तो इससे आपका काम नहीं चलेगा, आपको स्पीड और एक्यूरेसी बढ़ानी पड़ेगी, तभी आपका काम होगा, ऐसे मुश्किल है। ठीक है। तो ध्यान देना होगा अपने स्पीड पर, एक्यूरेसी पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तभी आपका जाकर टाइपिंग क्लियर होगा।
तो स्पीड बढ़ाइए, बस यही मैं सजेशन दे रहा हूँ। दीपेंद्र कुमार वर्मा फ्रॉम लखनऊ, अच्छा है, 92% की एक्यूरेसी, 89% का एक्यूरेसी, बढ़िया है दीपेंद्र। और प्रैक्टिस और ज़्यादा कीजिए, क्योंकि एक्यूरेसी और स्पीड है आपके पास तो 95 एंड एबव पे जाइए, ठीक है। धर्मेंद्र कुमार फ्रॉम ललितपुर, 96% एक्यूरेसी, 96, 95, 95, बढ़िया है, इसी प्रकार से कवर कीजिए और अच्छा होगा भी। 95, 93, 93, फिर 93 है, 92 है। तो ओवरऑल आपका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा आप कर भी रहे हैं, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से कवर कीजिए, रिजल्ट आपका अच्छा होगा। अब आइए धर्मेंद्र यादव, ये धर्मेंद्र यादव का भी 92% एक्यूरेसी है, फिर 91 है, 91 है, बहुत बढ़िया है। इसी प्रकार से एक्यूरेसी को मेंटेन कीजिए, उम्मीद है कि आपका एग्ज़ाम अच्छा जाएगा। ये हैं डॉली चौधरी फ्रॉम मुरादाबाद उत्तर प्रदेश, 96% एक्यूरेसी है, 94% एक्यूरेसी है, और फिर 94 है, 94 है, 93 है। तो ओवरऑल जो आपका परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा कवर भी कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं जो देख रहा हूँ कि आप अभी इंग्लिश का टेस्ट लगाए हैं, हिंदी का टेस्ट आपने नहीं लगाया है, तो प्रयास कीजिए कि हिंदी का भी टेस्ट हो, ठीक है, बहुत अच्छा। उसके बाद है गौरव कुमार फ्रॉम ईटा, 93% एक्यूरेसी, 92% एक्यूरेसी, 91, 90, 90, तो अच्छा है गौरव। 90 का फिर है एक्यूरेसी, 89 है, 84 है। तो 84 देखिए, मैं यही बोलता हूँ कि आप इतना प्रैक्टिस कीजिए कि किसी भी कीमत पे आपका नाम यूपी पुलिस मोड ट्राई में नहीं आए, ये एकदम ध्यान दीजिए, क्योंकि मोड ट्राई में आना मतलब कि फेल होना। तो ऐसा प्रैक्टिस रखना कि अगर मैं 5 टेस्ट दे रहा हूँ, 6 टेस्ट दे रहा हूँ, तो सब में मेरा पास में आए, ठीक है, ये एकदम ध्यान देना है। गौरव कुमार ईटा, ओके। फिर है ये गौरव शुक्ला फ्रॉम लखनऊ, 93% एक्यूरेसी, 93, ओवरऑल आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, 8% के एवब में आप ऊपर चल रहे हैं और इंग्लिश भी आपकी सही है, हिंदी भी सही है। टेस्ट का क्वांटिटी बढ़ाइए, मेरा बस यही है कि टेस्ट को क्वांटिटी बढ़ाइए, ओके। गिरजेश वर्मा लखनऊ, देखिए गिरजेश, आपका जो परफॉर्मेंस है डल है, आप जो 85% की कोशिश चाहिए वो आप में नहीं हो पा रहा है। तो क्या है ना कि आप हिंदी में जो सेंटेंस है ना अयोध्या के राम नरेश वाले, उस सेंटेंस को पर डे 1 आवर मारिए, तभी जाके आपका कवर करेगा। 85% एवब एक्यूरेसी चाहिए, तभी आपका पास में आएगा, अदरवाइज मोड ट्राई में ही रह जाएगा। गिरजेश वर्मा, अयोध्या का राम नरेश वाला जो सेंटेंस है उस पर बहुत मेहनत कीजिए, 1 आवर कंटिन्यूटी बना कर दीजिए, तभी आपका कवर करेगा, ठीक है, अदरवाइज ऐसे मुश्किल है। ये है गर्ग फ्रॉम मेरठ, 95 एक्यूरेसी, 93 एक्यूरेसी, अच्छा है। इसी प्रकार से कंटिन्यूटी कीजिए गर्ग, और उम्मीद है कि आपका टाइपिंग और अच्छा होगा। आप हिंदी का टेस्ट नहीं लगा रहे हैं, हिंदी भी जरूर लगाइए। ये है हरेंद्र सिंह, 94% एक्यूरेसी और 91% एक्यूरेसी, 89% एक्यूरेसी और 88, 86, 86, 86, ओवरऑल बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। 85, 85, तो ये जो 85 पे आ रहा है हरेंद्र सिंह, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि ये बॉर्डर लाइन का टेस्ट है। तो बॉर्डर लाइन पे क्या है कि आपका ओवरऑल जो स्पीड चाहिए उन्हें, वो आप कवर कर रहे हैं, पर ये अच्छी बात नहीं है कि हम बॉर्डर लाइन पर बैठे, क्योंकि एग्जामिनेशन प्रेशर में थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो प्रयास कीजिए हमेशा 90 एंड एवब लाने का, ठीक है। अब आइए हरिओम, इन्होंने हिंदी का टेस्ट दिया है, 94% की एक्यूरेसी, और अंग्रेजी में देखिए हरिओम आपका गड़बड़ है, तो अंग्रेजी का स्पीड बढ़ाइए, क्योंकि अंग्रेजी का स्पीड नहीं बढ़ाएंगे तो फिर ऐसे में काम नहीं हो पाएगा। तो आप जो है ना, आप भी वही द किंग फॉक्स वाला जो सेंटेंस है उस पर बहुत मेहनत कीजिए, तब जाके आपका स्पीड बनेगा और एक्यूरेसी बनेगा, अदरवाइज प्रॉब्लम है, ठीक है। हरिओम शुक्ला, ये हैं फ्रॉम बाराबंकी, 98% एक्यूरेसी, 97% एक्यूरेसी, 96% एक्यूरेसी, 95% एक्यूरेसी, ओवरऑल आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। इसी प्रकार से कंटिन्यूटी बनाइए, उम्मीद है कि आपका रिजल्ट अच्छा होगा। ये है इकराम खान, ये हैं आपको नोएडा से, 92% एक्यूरेसी। देखिए हिंदी में आपका परफॉर्मेंस अच्छा है, इंग्लिश में थोड़ा सा आपका डल है इकराम, ठीक है। तो आप क्या कि जो मैं बता रहा हूँ द किंग फॉक्स वाला जो सेंटेंस है उसको थोड़ा सा बहुत कस के मेहनत कीजिए और अच्छे से परफॉर्म कीजिए, उम्मीद है आपका रिजल्ट भी अच्छा होगा। अभी समय है, ट्राई कीजिए
और इस ये जो 81% एक्यूरेसी है इसको 85% एंड एबव में ले जाइए, ठीक है, तभी जाके आपका काम बनेगा इकराम। अगर कोई भी हेल्प की जरूरत हो तो आप मुझसे निसंकोच व्हाट्सएप पे संपर्क करें, टेलीग्राम पे करें। आई एम ऑलवेज विथ यू। ओके। कृष्णा फ्रॉम गोरखपुर 79%, 74%। तो देखिए कृष्णा, आपका इंग्लिश का टाइपिंग है और अभी ये एक्यूरेसी डाउन में है, तो आपका क्या है कि एक्यूरेसी -6% नीचे चल रहा है, -11% नीचे चल रहा है। इंग्लिश का जो सेंटेंस है द क्यू ब्राउन फॉक्स लेजी डॉग वाला, आप 2 आवर पर डे उसको मारिए तभी आपका काम बनेगा, अदरवाइज ऐसे मुश्किल है, ठीक है। तो प्रयास कीजिए और अच्छा करने का। कृष्ण मुरारी शुक्ला फ्रॉम लखनऊ 93% एक्यूरेसी, 92% एक्यूरेसी, 91% एक्यूरेसी और 91, 90, 87। तो ओवरऑल जो आपका परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा है और मैं बस यही कहूँगा कि आप इतना टारगेट बनाइए कि ये 90% एंड एबव में जाए, ठीक है। ओके, ओवरऑल फाइनल है, बढ़िया है, कवर करेंगे आप। ललित कुमार फ्रॉम मथुरा 94% एक्यूरेसी, 91% एक्यूरेसी, 88% एक्यूरेसी। तो परफॉर्मेंस अच्छा है, टाइपिंग की क्वांटिटी बढ़ाइए ताकि एग्जामिनेशन हॉल का जो प्रेशर है उसको आप कवर कर सकें और ऑलवेज 90 एंड एबव का टारगेट बना के चलें, ठीक है। ललित, थोड़ा सा ताकत और लगाइए, काम जरूर बनेगा। ये हैं ललिता फ्रॉम मुजफ्फरनगर यूपी। देखिए ललिता 73% की एक्यूरेसी है, 70 है, 69 है और 65 है, 59 है, 59 है, 58 है। तो ओवरऑल जो आपका मैं परफॉर्मेंस देख रहा हूँ कि जो डिमांड है आपके डिपार्टमेंट में सिलेक्शन होने के लिए, उससे आप जो है ना -27, 26 का परसेंटेज का है। तो टेस्ट की क्वांटिटी कम कीजिए और द क्विक ब्राउन फॉक्स जो सेंटेंस है पर डे आप 2 घंटा उसको जरूर मारिए, तभी जाके आपका स्पीड बढ़ेगा। और जब भी मारिए तो 10 मिनट रेस्ट दिए, तो 10 मिनट का गैप होना चाहिए, तभी आपका परफॉर्मेंस अच्छा होगा, अदरवाइज मुश्किल है। कोई भी हेल्प की ज़रूरत हो आप डायरेक्ट मुझे कांटेक्ट करें, मैं आपको और बेस्ट सजेशन दूंगा, ठीक है। इसी प्रकार से अब आइए, ये हैं लोकेश कुमार फ्रॉम बुलंदशाह। ओके, 96% एक्यूरेसी, 96, 95, 95, 94, 94, 93 एंड 92, 91। ओवरऑल बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है और आपके परफॉर्मेंस से मुझे बहुत अच्छी खुशी हुई कि आपका परफॉर्मेंस 90 एंड एबव और एक एवरेज चल रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। और इसी प्रकार से कंटिन्यूटी बना के रखिए, आपका रिजल्ट अच्छा होगा, ठीक है। लक्की कुशवाहा फ्रॉम ललितपुर 95% एक्यूरेसी, 94, 93, 92, 92, 90, 90, 90, 89। तो ओवरऑल आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है और आप बहुत मेहनत कर भी रहे हैं, जो कि ये बता रहा है कि आप लगभग टेस्ट आज कवर किए हैं, ये बहुत अच्छा बात है। और मुझे अच्छा लगा कि आप मेहनत अच्छे से कर रहे हैं, क्योंकि जितना भी टेस्ट जा रहा है इसको आप अगर कवर कर रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है और एक्यूरेसी भी लगभग मेंटेन है। और प्रयास कीजिए कि हमेशा 90 एंड एबव जाए, ठीक है। लकी कुशवाहा, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। मनीष कुमार फ्रॉम गहिराला टोला 94% एक्यूरेसी, 93, 93, फिर 92, 90। ओवरऑल परफॉर्मेंस आपका भी बहुत अच्छा है और बढ़िया कर भी रहे हैं। और प्रयास कीजिए, अगर समय आपके पास है तो टेस्ट की क्वांटिटी और बढ़ाइए, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं मिलेगा और ये मौका बहुत मुश्किल से बहुत ही अच्छे नंबर लाने के बाद ही आपका आया है, तो इसलिए इसको ऐसे ही जाया नहीं करने दीजिएगा। बहुत बढ़िया मनीष, बहुत बढ़िया। उसके बाद ये मनीष कुमार फ्रॉम झांसी, इन्होंने एक टेस्ट दिया है और 95% की एक्यूरेसी है। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, बस मुझे यही कहना है, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए। ओवरऑल आपका परफॉर्मेंस अच्छा है, मैं जो देख रहा हूँ। ये है मनोज यादव फ्रॉम गाजीपुर 94%, 93, 91, 89, 86। मेरा जो कहना है कि ये जो 86 है थोड़ा सा और मेहनत कीजिए और 90 एंड एबव ले जाइए। 90 एंड एबव जब जाएगा तो उससे क्या होगा कि एग्जामिनेशन प्रेशर में अगर 1-2% कम भी होते हैं तो आपका काम हो जाएगा, बहुत बढ़िया है। अब आइए मोहित कुमार फ्रॉम आगरा, 93% की एक्यूरेसी है और 91% की एक्यूरेसी है। मोहित, और टेस्ट बढ़ाइए, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, क्योंकि टेस्ट जब ज़्यादा, मेरा कहना कि मोर ट्राई, मतलब कि ट्राई अगर आप करते रहेंगे तो आपका परफॉर्म और अच्छा होगा, ठीक है। मुकेश कुमार फ्रॉम लखनऊ 95% का एक्यूरेसी है। अब देखिए, हिंदी में आपका परफॉर्मेंस अच्छा है, इंग्लिश में आपका परफॉर्मेंस गड़बड़ है, तो इसको थोड़ा सा आपको मेंटेन करना पड़ेगा।
और द क्विक ब्राउन फॉक्स जो है पर डे 1 घंटा मारिए, तभी जाकर आपका काम बनेगा। और एक टेस्ट से काम नहीं होगा, इंग्लिश में कम से कम 5-6 टेस्ट 8 टेस्ट जरूर लगाइए, तभी आपका काम होगा, ठीक है। अदरवाइज ऐसे प्रॉब्लम है, तो मेहनत करना है और 85% एबव ले जाना है। नंद किशोर फ्रॉम वाराणसी 96%, 94%, 93%, 88%। ओवरऑल नंद किशोर अच्छा है और प्रयास कीजिए कि 90 एंड एबव हमेशा जाए। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, टेस्ट करने में कोई भी कमी मत कीजिए, टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। अब आइए, ये है नरेंद्र कुमार फ्रॉम प्रयागराज 90%। देखिए हिंदी में परफॉर्मेंस आपका अच्छा है, इंग्लिश में आपका परफॉर्मेंस गड़बड़ है, 80 है, 74 है। तो नरेंद्र ध्यान दीजिए और द क्विक ब्राउन फॉक्स जो सेंटेंस है उसको 1 आवर में कम से कम 3 से 4 बार ट्राई कीजिए, तभी जाके आपका स्पीड अप करेगा। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए और जब भी टेस्ट दीजिए पूरे पावर के साथ टेस्ट दीजिए, 85% एंड एबव लाइए और 90 का टारगेट बनाइए, तब आपका जाके काम बनेगा, ठीक है नरेंद्र, बहुत बढ़िया। और कोशिश कीजिए, अच्छे से कीजिए। नवल किशोर फ्रॉम वृंदावन, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा लगा कि आप वृंदावन से हैं और आपकी एक्यूरेसी भी 95%, 94%, 93% और फिर 93, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया। और आपका एवरेज इंग्लिश हिंदी बहुत बढ़िया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आपका टाइपिंग अच्छा जाएगा, बहुत सुंदर। ये है नीलेश सिंह फ्रॉम बाराबंकी 99%, बहुत सुंदर, कि मैं कह नहीं सकता कि आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। इंग्लिश में भी आपका 98% है, 90% है, 88 है, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए और मेहनत कीजिए, 2-4 टेस्ट और एक्स्ट्रा लगाइए, बढ़िया जाएगा, बहुत बढ़िया नीलेश सिंह, बहुत सुंदर। अब आइए, आप हैं निपेंद्र कुमार यादव फ्रॉम मिर्ज़ापुर 95% एक्यूरेसी, 95, 94, ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है, हिंदी एंड इंग्लिश बोथ, कोई दिक्कत नहीं है। टेस्ट की क्वांटिटी बस बढ़ाइए, 3 टेस्ट नहीं, कम से कम मिनिमम 10 टेस्ट, ओके निपेंद्र, 10 टेस्ट मिनिमम। पंकज कुमार फ्रॉम मुरादाबाद यूपी, देखिए पंकज 73, 70, 66 से काम नहीं चलेगा। आपको क्या कि द क्विक ब्राउन फॉक्स जो सेंटेंस है पर डे 2 आवर, 2 आवर आपको द क्विक ब्राउन फॉक्स का सेंटेंस मारना है 10 मिनट के गैप पे। अगर 10 मिनट टेस्ट दिए हैं तो 10 मिनट आराम करेंगे, फिर 10 मिनट को वही टेस्ट करेंगे, तो धीरे धीरे आपका स्पीड बढ़ेगा और इसको आपको 85 एंड एबव लेके जाना होगा, तभी आपका काम होगा, ठीक है पंकज। ट्राई फॉर बेटर। प्रदीप कुमार चौरसिया फ्रॉम गोरखपुर, एक टेस्ट दिया आपने 98% की एक्यूरेसी, और टेस्ट दीजिए, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, तभी काम और अच्छा जाएगा। प्रदीप गौर फ्रॉम शाहजहाँपुर 96% की एक्यूरेसी है, 96 है, 94 है, तो प्रशांत गौर अच्छा है आपका परफॉर्मेंस, 93, बहुत बढ़िया। इसी प्रकार से टेस्ट दीजिए और टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, 3-4 टेस्ट नहीं, मिनिमम कम से कम 10 टेस्ट। एवरीवन ट्राई टू मेन टारगेट ईपी प्लीज एएसआई टाइपिंग 10 टेस्ट मिनिमम, ओके। प्रशांत सिंह फ्रॉम रानीपुर 93% एक्यूरेसी, एक ही टेस्ट आपने दिया है, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, इंग्लिश में भी टेस्ट दीजिए, हिंदी का भी टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ाइए, कम से कम जब मैं 3 टेस्ट दे रहा हूँ हिंदी में तो 3 टेस्ट तो जरूर कवर कीजिए, ठीक है। प्रियम गुप्ता फ्रॉम काशीनगर खैरी रोड 96% की एक्यूरेसी है, 96, बहुत बढ़िया, 95, बहुत अच्छा आपका परफॉर्मेंस है और बहुत बढ़िया आप कवर भी कर रहे हैं। और जैसा मैं देख रहा हूँ कि आप सिर्फ हिंदी का टेस्ट लगा रहे हैं, इंग्लिश का टेस्ट आप नहीं लगा रहे हैं, कोशिश कीजिए और अच्छा करने का। ये है पूर्णिमा फ्रॉम गोरखपुर 97% एक्यूरेसी, 96, और ओवरऑल पूर्णिमा परफॉर्मेंस आपका अच्छा है, इंग्लिश में भी हिंदी में भी। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, 3 टेस्ट नहीं, कम से कम 10 टेस्ट लगाइए। मान लीजिए अगर दोनों कर रहे हैं तो 7 टेस्ट इंग्लिश का और 3 टेस्ट हिंदी का, तो कोशिश करने में कमी नहीं करना है, अगर समय है तो ट्राई ज़रूर कीजिए। आइए अब राहुल कुमार फ्रॉम मेरठ 88% और 85। राहुल आप बॉर्डर लाइन पे हैं, तो मेहनत और कीजिए और टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, ये एक एक टेस्ट से काम नहीं चलेगा। ट्राई फॉर योर बेटर, ठीक है, तो कोशिश कीजिए और अच्छा करने का, ठीक है राहुल। टेस्ट की संख्या बढ़ाइए, आपके लिए यही सजेशन है। राहुल रंजन फ्रॉम जमानिया, ये है यूपीएसआई का टेस्ट दिए हैं, 93% एक्यूरेसी है, और प्रयास कीजिए राहुल और ज़्यादा टेस्ट लगाने का, ठीक है, एक टेस्ट से काम नहीं होगा, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए। ये है राहुल सोनकर फ्रॉम मिर्ज़ापुर 59, 57। राहुल सोनकर देखिए
आपको क्या है कि हिंदी में भी मेहनत करना होगा और इंग्लिश में भी मेहनत करना होगा। हिंदी में आपको अयोध्या का राम नरेश वाला सेंटेंस मारना है, इंग्लिश में द क्यूब ब्राउन फॉक्स का जो सेंटेंस है वो मारना है। एक एक घंटा दोनों पे मेहनत कीजिए, तब जाकर धीरे धीरे स्पीड बढ़ेगा। ठीक है, राहुल शंकर दोनों सेंटेंस पे पूरा मेहनत कीजिए। कोई भी समस्या हो आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं मेरे नंबर पर। ठीक है, रजनीश कुमार फ्रॉम सहारनपुर 77 71। देखिए रजनीश, और मेहनत कीजिए, इतने कम से काम नहीं बनेगा। ठीक है, मैं जो सजेशन दिया हूँ इंग्लिश के लिए द क्विक ब्राउन फॉक्स और हिंदी के लिए अयोध्या राम नरेश, पूरा जम के मेहनत कीजिए तभी काम होगा, ऐसे मुश्किल है। रमेश कुमार मौर्य फ्रॉम रामपुर कालन 97% की एक्यूरेसी, 95% की एक्यूरेसी, बढ़िया है। और टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए। ठीक है, टेस्ट का क्वांटिटी बढ़ा के ही काम बनेगा, 2 टेस्ट नहीं, मिनिमम 10 टेस्ट, कम से कम 10 टेस्ट। ओके, ये है रेनू फ्रॉम बदौन 98 93, बहुत बढ़िया है रेनू, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और ट्राई कीजिए कि कम से कम मिनिमम 10 टेस्ट। ओके, ऋतिक कुमार फ्रॉम दयाल कॉलोनी सहारनपुर 96 95 95 एंड 95, बहुत अच्छा है ऋतिक। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, ऐसे परफॉर्मेंस आपका अच्छा है, टाइपिंग आराम से आपका कवर होगा, बहुत सुंदर। रितु पटेल 95 95 90, देखिए कुछ टेस्ट तो हद तक आपका ठीक है। उसके बाद जो आपने टेस्ट मारा है 84 82 81 78 75 68, तो ये मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि जिस रितु पटेल का 95% एक्यूरेसी जाएगा, 95% एक्यूरेसी जाएगा हिंदी में, इंग्लिश में आपकी स्पीड कम है, तो आपको ध्यान देना है। अब जैसे देखिए ऊपर में कैसे आपका उतना परफॉर्मेंस गया, मैं तो यही जैसा लगता है कि आप एक आईडी से 2 लोग मार रहे हैं। परफॉर्मेंस कौन सा आपका सही है ये आपको भी पता नहीं चल पाएगा, तो ध्यान रहे कि कोई भी आदमी एक आईडी से एक ही टेस्ट मारे कि आपका परफॉर्मेंस आपको दिखे। अब देखिए जो आदमी 95 और 90 मारेगा उसका 68 और 75 होगा, ये पॉसिबल नहीं है। तो आप कुछ अपने से ही फॉल्स कर रहे हैं जो कि आपके लिए अच्छा नहीं होगा। मैं तो बस यही सजेशन करूँगा, एक आईडी से खुद को मारिए और अपने आप को आकलन कीजिए, वही आपके लिए अच्छा होगा। रितु पटेल। रोहित कुमार फ्रॉम गुर्जर सहारनपुर 94% एक्यूरेसी, एक में है जो कि हिंदी का है। इंग्लिश में आपकी स्पीड कम है रोहित, थोड़ा सा मेहनत कीजिए, बहुत ही बॉर्डर लाइन पे हैं 83 82 81, तो थोड़ा सा मेहनत अगर कीजिएगा ना तो आपका 85 में हो जाएगा। इंग्लिश का जो सेंटेंस है द क्विक ब्राउन फॉक्स लेजी डॉग वाला, 1 आवर डेली, 1 घंटे आप उसको पर डे मारना है, ये 85 में विद इन ए वीक में बदल जाएगा। ठीक है रोहित, कोशिश कीजिए। ये है रोहित कुमार फ्रॉम त्रिवेद कानपुर 97% एक्यूरेसी, 97 95, बहुत अच्छा है। और टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, 3 टेस्ट से काम नहीं होगा, मिनिमम 10 टेस्ट। ओके, एवरीवन ट्राई 10 टेस्ट, मिनिमम 10, मैक्सिमम जितना कर लीजिए पर मिनिमम 10 मुझे चाहिए ही चाहिए। सचिन कुमार दिल्ली 92% एक्यूरेसी, एक टेस्ट आपने मारा है, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, एक टेस्ट से काम नहीं होगा, मिनिमम 10 में बोल रहा हूँ। टाइपिंग का जो लेवल के पास पहुँचे हैं ये बहुत मुश्किल से आप पहुँचे हैं, इसको ऐसे ही मत जाया होने दीजिए। सचिन कुमार मौर्य 97 एक्यूरेसी, 95 88, देखिए किसी टेस्ट में आप 84 पे भी हैं तो ये मोड ट्राई में चले गए ना। हाँ, 83 हैं मोड ट्राई में है, 82 हैं मोड ट्राई में जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। प्रयास कीजिए, इंग्लिश के सेंटेंस में आपको मेहनत करना होगा। इंग्लिश का सेंटेंस वही जो मैंने बताया है द क्विक ब्राउन फॉक्स वाला, 1 आवर डेली, तब जाकर आपका काम बनेगा, ऐसे मुश्किल है भाई। प्रयास कीजिए, प्रयास में कमी नहीं होना चाहिए। सचिन कुमार मौर्य, इतना कम में काम नहीं होगा, और अच्छे से दीजिए, एक्यूरेसी बनाइए, आप में वो क्षमता है, आप पास हो सकते हैं, क्योंकि 62 85 84 कवर हो रहा है, तो ध्यान दीजिए, उम्मीद है कि और अच्छा होगा। द क्विक ब्राउन फॉक्स का जो सेंटेंस है बहुत मेहनत कीजिए, उसी से आपको फ़ायदा मिलेगा। ये हैं सहदेव कुशवाहा 97% एक्यूरेसी, 96 96 96, ओवरऑल फ्रॉम आप गुड़गांव से हैं और आपका टाइपिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। टेस्ट की क्वांटिटी सिर्फ बढ़ा लीजिए, 10 टेस्ट मिनिमम कीजिए, और उम्मीद है कि आपका टाइपिंग अच्छा जाएगा, बहुत बढ़िया। संजीत कुमार कश्यप 96% एक्यूरेसी है, 90 एक्यूरेसी है, फिर 90 है, तो फ्रॉम डुमरी। और ओवरऑल जो मैं आपका देख रहा हूँ परफॉर्मेंस संजीत कुमार कश्यप अच्छा है। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, मिनिमम 10 टेस्ट, 3 टेस्ट नहीं, मिनिमम 10, 7 इंग्लिश 3 हिंदी। हिंदी तो मैं जितना अपडेट करता हूँ उतना आप लोग को करना ही पड़ेगा, ठीक है, उससे कम नहीं। साहिल वर्मा फ्रॉम लखनऊ
98% एक्यूरेसी, 97% एक्यूरेसी, 96% एक्यूरेसी। ओवरऑल साहिल बहुत अच्छा है। और टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, आपका हिंदी भी टाइपिंग अच्छा है, इंग्लिश भी टाइपिंग अच्छा है। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाकर प्रैक्टिस कीजिए, समय को जाने मत दीजिए सही, ठीक है। बहुत बढ़िया साहिल। अब हैं ये शाश्वत उत्कर्ष 89%, बॉर्डर लाइन पे हैं, थोड़ा सा ध्यान दीजिए इंग्लिश में। हिंदी में 95 है कि आपका जो परफॉर्मेंस है बहुत बढ़िया है शिवा रावत। और शाश्वत उत्कर्ष अलग है, शिवा रावत एक अलग है जो रायबरेली से हैं। 95% एक्यूरेसी और 93% एक्यूरेसी, ठीक है। तो ध्यान दीजिए और प्रयास कीजिए अच्छे से टेस्ट मारने का, ठीक है। कुछ टेस्ट में आपने 0-0 किया है, लगता है कि आपने खोला और स्किप कर लिया, तो आगे से ध्यान दीजिए कि टेस्ट को पूरे ढंग से कवर कीजिए। शिवम किशोर 93% एक्यूरेसी, 85% एक्यूरेसी, 80। देखिए जैसे ही 80 होगा आपका ईवी पुलिस मोड ट्राई में आ जाएगा। तो प्रयास करना है कि किसी भी कीमत पे 85 से डाउन नहीं हो, चाहे जितना भी मेहनत करना पड़े, मेहनत में कमी नहीं करना है, ठीक है। शुभम 96, 96, 95, 94, 94, 93। ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस है शुभम। और प्रयास कीजिए कि इसी तरीके से आपका एग्ज़ाम में भी होगा। और जो ये परफॉर्मेंस बताता है कि आपका प्रैक्टिस बहुत बढ़िया जा रहा है। सिराज अहमद 96% एक्यूरेसी, 93% एक्यूरेसी। ओवरऑल सिराज अच्छा है। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, मिनिमम 10 टेस्ट, मिनिमम, मैक्सिमम जितना आप कर लो पर मिनिमम 10, ओके। सुजीत यादव फ्रॉम गोरखपुर 96, 95, 93, 89, 89। देखिए सुजीत, जिसका 89 जाएगा उसका 80 क्यों हो गया, ये ध्यान दीजिए। आप हमेशा पास वाले में हैं और एक टेस्ट में आपका मोड ट्राई में चला गया, दिस इज़ द बैड हैबिट। ऐसा टेस्ट मारना है कि हमेशा 85 एंड एबव आए, ठीक है सुजीत, ध्यान दीजिएगा। सुमित झा फ्रॉम झांसी 88% एक्यूरेसी। फिर दूसरे हैं आपको सुनील कुमार गुप्ता 92% एक्यूरेसी, 90 एक्यूरेसी, 90 है। ओवरऑल अच्छा है। टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, 3-4 टेस्ट नहीं, मिनिमम 10। वैभव त्रिपाठी फ्रॉम बस्ती 81% एक्यूरेसी, नहीं काम बनेगा। वैभव मेहनत कीजिए, द क्यूबरन फॉक्स का जो सेंटेंस है 1 आवर पर डे, तभी आपका काम बनेगा, अदरवाइज ऐसे नहीं। 1 आवर पर डे आपको उसको ट्राई करना है। वर्मा जी फ्रॉम LKO लखनऊ 95% एक्यूरेसी, 94% एक्यूरेसी है, 92 है, 90 है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस आपका अच्छा है वर्मा। और हिंदी का टेस्ट आपने दिया है, उम्मीद है कि आपने इंग्लिश का टेस्ट नहीं लगा रहे हैं, तो प्रयास कीजिए इंग्लिश का भी टेस्ट हो सके तो हो, ठीक है। ये हैं विजय वर्मा फ्रॉम उन्नाव 98% एक्यूरेसी, 95% एक्यूरेसी, 95, 92। और बहुत बढ़िया है विकास सिंह और विजय वर्मा, आपका भी अच्छा है। तो मिला जुला के परफॉर्मेंस अच्छा है। टाइपिंग की कंटिन्यूटी बढ़ाइए, 10 टेस्ट मिनिमम, ठीक है। विशाल कनौजिया, आपका जो परफॉर्मेंस है 99, 97, 96, 94, परफॉर्मेंस अच्छा है, ठीक है। मोहिनी बाबा बिक रोड, टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, आपका स्पीड बहुत बढ़िया है, हिंदी में भी इंग्लिश में भी आपको टाइपिंग में कोई दिक्कत नहीं होगा, परफॉर्मेंस आपका अच्छा होगा। ये हैं फ्रॉम विशाल कुमार चंदौसी सांबोई 96% एक्यूरेसी, फिर 96% एक्यूरेसी। हिंदी आपकी अच्छी है, इंग्लिश में भी ट्राई करें। ये हैं यशोदा फ्रॉम बिजनौर 91% एक्यूरेसी, 87% एक्यूरेसी। और फिर हैं ये यशवीर सिंह 95% एक्यूरेसी और 92% एक्यूरेसी। बस आपको यही मैं बोलूँगा कि टेस्ट की क्वांटिटी बढ़ाइए, 1-2 टेस्ट से नहीं काम चलेगा, टेस्ट का क्वांटिटी को अप कीजिए, ठीक है। ये जो मैं आज का जो परफॉर्मेंस दिया हूँ ये आपका सिर्फ है आज की डेट का 17/5 का, ठीक है। तो अभी तक का जो परफॉर्म मैं देख रहा हूँ कि कुछ लड़के हैं जो कि 7-8 लड़के 9 लड़के हैं जिनका परफॉर्मेंस गड़बड़ है। तो आप लोग को जो मैं सजेशन दिया हूँ उसको अच्छे से कवर कीजिए और बढ़िया ट्राई कीजिए। उम्मीद है कि आपका टेस्ट अच्छा जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिए और अपना परफॉर्मेंस आज के डेट के हिसाब से और अच्छा कीजिए कि आपके टाइपिंग का ये जो पॉइंट है ये बहुत बड़ा बात है, क्योंकि इस मुकाम तक आने में आपने बहुत मेहनत किया है, तब जाके आपका ये काम बना है। तो जिनका भी टाइपिंग स्पीड अच्छा है वो 90 एंड 95 एबव लेके जाएं। जिनका टाइपिंग थोड़ा सा डल है वो प्रयास कीजिए 85% टू 90% के बीच में लाने का, तभी आपका काम बनेगा। कोई भी स्टूडेंट ये कभी भी ये इतना प्रयास कीजिए कि यहाँ पर 90 एंड एबव आने लगे। आपको इतना मेहनत करना है कि हमेशा 90 से ऊपर फेंके, ठीक है। तो ठीक है, आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूँ।
और कोई भी तरह का आपको अगर कोई समस्या होगा तो आप इस वीडियो में कमेंट करिएगा, मैं आपको उसका जवाब दूंगा और कोशिश रहेगा कि मैं आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फ्रॉम आर।